फोर्ड 3610 जी 1984 मॉडल और गन्ना है जी तकरीबन 1100 मन 8 व्हील ट्राला है और यह सारे पिछे लैन दे लगे हुए इन्होंने मोटरवे का ब्रिज चढ़ना इन्होंने सारे की वीडियो दिखावे थानू चढ़ाई ते भाईजान केड़ा मॉडल है ट्रैक्टर? भाईजान 1984 और गन्ना कितना लोड है? गन्ना तकरीबन 1100 मन है। चलो ठीक है।
ज़बरदस्त जी। फोर्ड 3610 1984 मॉडल और 1100 मन गन्ना कला लैके चढ़िया। पिछे ट्रैक्टर वैसे आ गया सी लेकिन बंपर नहीं लगाया।